أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. حضرت موسى کی قوم کے حالات. موسى کی قوم میں ایک حلقہ ان لوگوں کا ہے جو حق کی بنیاد پر رہنمائی کرتے ہیں اور حق پر مبنی منصفانہ باتیں اور فیصلے کرتے ہیں. اور ہم نے ان کو 12 شاخوں میں الگ الگ بانٹ دیا تھا. اور موسیٰ سے اس وقت جب ان کی قوم کے لوگوں نے پانی کا مطالبہ کیا تھا یہ کہہ دیا تھا کہ اپنی لاٹھی پتھر پر مارو. سامنے کی چٹان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ حکم ہوا تھا. انہوں نے لاٹھی کی ضرب اسی چٹان پر لگائی تو اس سے 12 چشمے پھوٹ پڑے. اور تم لوگوں کو اپنے پینے کی جگہ کا علم ہو گیا. ہر ایک قبیلے کے لیے چشمے کا تعین کر دیا گیا اور ہم نے ان پر بدلیوں کا سایہ کر رکھا تھا اور ان پر من و سلوہ اتارا تھا اور کہہ دیا تھا کہ جو پاکیزہ رزق ہم نے عطا کیا اسے کھاؤ. لیکن انہوں نے ناقدری کی اور طرح طرح کے بیجا مطالبات کیے. تو اس طرح انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا خود اپنے اوپر ظلم کرتے رہے. اور جب ان سے کہا گیا تھا کہ اس شہر میں داخل ہو اور وہاں جب چاہو کھاؤ اور پیو اور بازاروں میں استغفر اللہ کہتے رہنا اور شہر کی فصیل کے دروازے میں تواضع کے ساتھ جھک کر داخل ہونا تو ہم تمہاری خطاؤں کو معاف کر دیں گے اور اچھا کام کرنے والوں کو مزید نعمتوں سے نوازیں گے. لیکن ان ظالموں نے بات بدل ڈالی. جو ان سے کہا گیا تھا اس کے علاوہ باتیں کرتے رہے.
तो हमने उनकी नाफरमानियों और ज़्यादतियों की वजह से उन पर आसमान से अजाब भेजा। कौन लोग बंदर बनाएंगे? और उनसे उस बस्ती के बारे में पूछिए जो समंदर के किनारे पर थी। जब उसके लोग सनीचर के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जब उनके सनीचर के दिन खूब मछलियां उभर उभर कर आती थी, और जब सनीचर नहीं मनाते थे तो नहीं आती थी। ये बहर अहमर की आबनाए के मशरिकी साहिली इलाके के मछेरों का तस्करा है। सनीचर के दिन हर दुनियावी काम और कारोबार वगैरह ममनू था। उन्होंने हुक्म इलाही से खिलवाड़ किया। हम उनकी नाफरमानियों की वजह से उन्हें इस तरह आजमा रहे थे। और जब उन्हीं में से कुछ लोगों ने कहा कि ऐसे लोगों को समझाने से क्या फ़ायदा जिनको अल्लाह तबाह करने वाला है या सख्त सज़ा देने वाला है, तो इस्लाही बात करने वालों ने कहा कि तुम्हारे रब के हुजूर अपना उज़्र पेश करने और उन पर हुज्जत कायम करने के लिए हम नसीहत कर रहे हैं, शायद ही अल्लाह से डरे। बस जब उन्होंने नसीहतों को फरामोश कर दिया तो हमने उन लोगों को बचा लिया जो बुराइयों से रोक रहे थे, और बदकारों को संगीन अजाब में उनकी नाफरमानियों और बदउनवानियों की वजह से पकड़ा। जब उन्होंने ममनू चीज़ों के बारे में सरकशी और ठिठाई का मुजाहरा किया तो हमने फरमान जारी किया कि जलील बंदर बन जाओ। सूरतुल आराफ की जो आयतें अभी पढ़ी गई हैं और उनका तर्जमा पेश किया गया है, ये आयत करीमा आयत नंबर 159 से शुरू होती हैं और 166 पर ख़त्म होती हैं। इन आयात में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के चंद वाक़यात का तस्करा फरमाया है, और बात हो रही है उस दौर की जिस दौर में ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जज़ीरा नुमा सीना में आबाद थे। और इनकी आबादी का भी हाल ये था कि खानाबदोश रहते थे, और एक जगह पड़ाव किया फिर दूसरी जगह पड़ाव किया, पानी का मसला भी दरपेश रहता था और चरागाहों का मसला भी दरपेश रहता था। सहराई इलाका जहाँ बहुत ही कम पौधे हैं, वहाँ अल्लाह ताला की तरफ से खुसूसी इंतज़ाम ये किया गया था कि इन पर धूप से बचने के लिए बदली का साया किया जाता था, और खाने के लिए अल्लाह की तरफ से मन्नो सलवा का गैबी इंतज़ाम था। बड़ी तादाद में परिंदों के झुंड बटेर की तरह के परिंदे, जिनको सलवा के नाम से जिक्र किया गया है वो, और इसी तरह ओस की तरह ऊपर से नीचे गिरने वाली वो बूंदें जो सूखकर गोंद की मानी छोटे छोटे से दानों में तब्दील हो जाती थी, और उनको फिर कूट कर पीस कर रोटियां बना ली जाती थी, उनमें मिठास होती थी। तो मीठी रोटी और परिंदे का गोश्त, इतनी बड़ी नेमत उनको मिल रही थी। और ये सब इंतज़ाम अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए किए थे जिनके बारे में कहा जाता है कि वो 6 लाख की तादाद में थे। इतनी बड़ी तादाद में मिस्र से वो जज़ीरा-ए-नुमा सीना में मुंतकिल हुए थे। बज़ाहिर बहुत ही मुश्किल तरीन मरहला था, और ये समझ में नहीं आता कि इतनी बड़ी आबादी का एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होना, इसका मतलब ये है कि एक शहर बसाया गया फिर वो शहर छोड़ दिया गया, दूसरा शहर बसाया गया। लेकिन चूँकि मसला खाना बदोशाना ज़िंदगी का था, खेमे नस्ब किए जाते थे, हजारों लाखों की तादाद में खेमे लगा दिए गए, चादरें तान दी गईं, और जिस तरह से भी हो सका रातें गुजारी गईं और दिन गुजारे गए। एक आजमाइशी ज़िंदगी थी, और ये ज़िंदगी भी एक अजाब थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब बनी इसराइल के लोगों से ये कहा था कि जिस बैतुल मुक़द्दस का और जिस शहर अल-क़ुदस का तुम इंतज़ार करते रहे, और तुम अपने बाप दादों को याद करते हो कि वो वहाँ आबाद थे, और हज़रत इब्राहिम और हज़रत इसहाक़ ने जहाँ मस्जिद तामीर की थी उसको वापस लेना चाहते हो, तो फिर आगे बढ़ो, जिहाद करो, वहाँ के मुशरिकों से जिहाद करो और उस शहर को अपने हाथ में लो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को
उनकी कौम के लोगों ने, उनके साथियों ने जो जवाब दिया था, कुरान ने वो जवाब नकल किया है कि उन्होंने साफ कह दिया था, इधब अंता व रब्बुका फकातिला इन्नहा हुना काइदू, आप जाइए, आपका रब जाए, आप जंग कीजिए, हमारे बस में नहीं, हम उनका मुकाबला करने की सकत अपने अंदर नहीं पाते। ऐसी बेअदबी का, ढिटाई का, गुस्ताखी का मुजरिमाना जवाब दिया था, जबकि ये अल्लाह के मुजीदे देख रहे थे, जबकि हजरत मूसा के सहाबा थे, आप उनके साथ थे, अपनी आँखों से इन्होंने अल्लाह की निशानियाँ देखी थी और अल्लाह ने इन पर कितना बड़ा एहसान किया था, फिरौन के चुंगल से आज़ाद किया था इनको, बहर अहमर की जो मगरबी आबनाए हैं उससे मौजज़ाना तौर पर पार किया था और फिर जज़ीरा नुमा सीना में अल्लाह इनको मन्नो सलवा दे रहा था और इन पर बदली का साया किया गया था और तरह तरह की नेमतों से अल्लाह ने नवाजा। सबसे बड़ी नेमत आज़ादी की थी, मिस्र में आज़ादी इनकी एक ज़माने से सल्ब कर ली गई थी और ये गुलामों की तरह रह रहे थे, और सिर्फ यही नहीं बल्कि एक वक्त ऐसा आया था कि इनके बच्चों को मारा जा रहा था, इनकी बच्चियों को जिंदा छोड़ा जा रहा था, इनकी औरतें नौकरानी थी। ऐसे हालात से अल्लाह ने निकाला, लेकिन दिमाग इतने ख़राब और बिगाड़ इतना सख्त था कि कभी हजरत मूसा से ये किसी मेले ठेले को और मंदिर को और बुत परस्ती को देख कर मुतालबा कर रहे थे कि हमारे लिए भी कोई ऐसा इंतज़ाम किया जाए, कभी ये मुतालबा करते थे कि कब तक मन्नो सलवा खाएंगे, हमें तो मिस्र की दालें याद आ रही, हमें तो प्याज और लहसुन याद आ रहा, उनको चटपटी चीज़ें याद आ रही। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इस तरह के मुतालबे करते थे जिससे उनके बिगाड़ का साफ तौर पर पता चलता है। और जिस वक्त उन्होंने ये मुतालबे किए थे तो उस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि ये जो शहर है तुम्हारे करीब ही है, इशारा था जेरिको अरीहा की तरफ, बाद मुफस्सरीन का कहना है कि इशारा था शहर यरूशलम की तरफ, यानी यह है जज़ीरा नुमा सीना। इस जज़ीरा नुमा सीना में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम रही और ये जो बहर अहमर की आबनाए हैं, ये जो एक छोटा समंदर कह लीजिए, इसी को पार करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जज़ीरा नुमा सीना में दाखिल हुए थे और उसके बाद जुनूब की तरफ उनका सफ़र हुआ, फिर उसके बाद वो शिमाल की तरफ बढ़े इस खित्ते में, और अब वो उस इलाके में थे कि जहाँ से शहर अरीहा, यहाँ दिखाया गया है जेरूशलम, ये शहर अल-कुद्स है और शहर अल-कुद्स के करीब ही अरीहा का शहर है, जिसका मतलब ये है कि वो शिमाली इलाके में उस वक्त थे, उनके काफ़िले इधर उधर पड़ाव अख्तियार करते हुए यहाँ पहुँचे थे। तो हजरत मूसा ने कहा कि इस शहर में दाखिल हो जाओ, शहर में तुम्हें सब्जियाँ मिलेंगी, तरकारियाँ मिलेंगी, दालें मिलेंगी, जो तुम्हें चाहिए मिलेगा, लेकिन ये फरमाया था कि इस शहर में दाखिल होना तो तवाज़ो के साथ, तकब्बुर मत करना, वहाँ अकड़ भू मत दिखाना, वहाँ किसी पर ज़ाती मत करना, वहाँ जुल्म किसी के ऊपर मत करना, और शहर की मस्तियों में तुम अपने को मशगूल मत कर लेना। और ये फरमाया था कि कूलु हित्ता, इस्तिग़फ़ार पढ़ते हुए शहर में दाखिल होना, तवाज़ो के साथ दाखिल होना, इस्तिग़फ़ार पढ़ना, बाजारों में जाना तो इस्तिग़फ़ार पढ़ते रहना, अल्लाह की मग़फ़रत तलब करना, आंखें नीची रखना, रास्ते के आदाब का ख्याल रखना, मुसलमानों की तरह, मोमिनों की तरह से दाखिल होना, ये सारी नसीहतें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको फरमाई थी। और उनका हाल ये था कि वो शहर में दाखिल हुए तो उनको बदमस्तियाँ सूझीं, इधर उधर निगाहें डालना शुरू की, औरतों को देख रहे हैं और हर चीज़ पर निगाह डाल रहे हैं और चाहते हैं कि शहर की चीज़ें खा जाएं, कोई होटल न रहे, कोई कहवा खाना बाकी न रहे जहाँ से फ़ायदा न उठा लें। इस तरह के आज़ाद और बिगड़े हुए और बदमस्त इंसानों की तरह से वो शहरों में दाखिल हुए तो अल्लाह ने फरमाया فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ, कहा गया था कि तवाज़ो उसके साथ जाना, कहा गया था कि इस्तिग़फ़ार करना, उन्होंने अल्लाह मियाँ की बातें बदल दी और दूसरी बातें करने लगे, मजाक उड़ाने लगे, तफरी करने लगे, तो हमने उसके बाद फिर उनको सख्त तरीन सज़ा दी थी। सज़ाओं का तज़किरा बाइबिल में मौजूद है,
उन पर कभी ताऊन का अजाब आया, कभी जलजला, कभी कोई और अजाब, और एक एक अजाब में तीन तीन हजार, चार चार हजार अफराद की मौत होती थी और तबाह कर दिए जाते थे। ये सब हालात पेश आते रहे, लेकिन जो जड़ीला बिगाड़ होता है, जैसे आज हम देख रहे हैं कि उम्मत मुस्लिमा जो कहलाती है उसने यहूदियों और ईसाइयों का तरीक़ा इख्तियार कर लिया है, और इसके जो जालिम और मुजरिम और खबीस हुक्काम हैं, ये हुक्काम यहूदियों के तलवे चाटते हैं और ईसाइयों के सामने सरबसूजूद होते हैं। वक्त के एक बिगड़े हुए हुक्मरान ट्रंप की खिदमत में लाखों करोड़ों अरबों रियाल पेश करते हैं, डॉलर पेश करते हैं, उसको राज़ी करने में लगे हैं। अल्लाह नाराज़ हो, रसूल नाराज़ हो, फरिश्ते नाराज़ हों और आसमान से उन पर अजाब की तैयारियां हों, इसकी फिक्र नहीं है। उनका नेतन्याहू राज़ी हो जाए, ट्रंप राज़ी हो जाए, कुशनर राज़ी हो जाए, इसराइल खुश हो जाए, उससे दोस्तियाँ हो जाएँ, उसके साथ ताल्लुकात कायम कर लिए जाए। जो हालत बनी इसराइल की थी और उनके अहबार और रहबान की, यानी उनके उलमा और मशायख की, क्योंकि जब उलमा और मशायख बिगड़ते हैं और हुक्काम बिगड़ते हैं तब पूरा मुआशरा बिगड़ता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्नुल मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह ने, जो बड़े ज़बरदस्त मुहद्दिस थे, ताजिर थे, लोगों की उलमा की बड़ी मदद करते थे, फरमाया था وَمَا أَفْسَدَ الدِّينَ إِلَّا الْمُلُوكُ وَأَحْبَارُ قَوْمٍ وَرُهْبَانُهَا। दीन को तबाह करते हैं बादशाह और तबाह करते हैं उलमाए सू और मशायखे सू, इनसे तबाही मचती। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने भी फरमा दिया था हदीस में कि यहदिमुल इस्लाम ज़ल्लतुल आलिम वजिदालुल मुनाफिकी बिलकिताब وحكم الأئمة المضلين। इस्लाम को ढा देता है उलमा का गलत रवैया इख्तियार करना, उनका इधर उधर डगमगाना, हक से इन्हराफ करना, और जो मुनाफिक हैं उन मुनाफिकों का कुरान से तोड़ मरोड़ कर अपने मतलब की दलीलें पेश करना, और जालिम हुक्मरानों की हुकूमत, ये वो चीज़ें हैं जिनसे माशरा तबाह हो जाता है, दीन तबाह हो जाता है, निज़ाम तबाह हो जाता है और कौमों पर क़यामत आ जाती है। बिल्कुल यही सूरत हाल आज हमारे मुल्क में नहीं, दुनिया के अक्सर मुल्कों में कायम है। बनी इसराइल के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था कि मुसलमानों तुम भी उनके नक्शे कदम पर चल के रहोगे, यहाँ तक कि वो गो के बिल में दाखिल होंगे तुम भी दाखिल हो जाओगे। तो वो मंजर सामने है, हर चीज़ में सामने है कि बिगाड़ इतना ज़बरदस्त किस्म का है कि न अल्लाह की बात सुनने को तैयार, न नबी की बात सुनने को तैयार, सिवाय अपनी शहवत रानियों के और अपने फसाद के और अपने बिगाड़ के और जथाबंदियों के और टोलियों के और फ़िरकाबंदियों के और आपस में झगड़ों के और खाना जंगियों के, उनके पास कुछ रखा नहीं रह गया है। इसलिए जाहिर है कि अज़ाब इलाही बार बार आ रहा है, मुल्क मुल्क पर आ रहा है और मुसलमानों की मुख्तलिफ अकवाम पर आ रहा है। किसी मुल्क में सुकून हासिल नहीं, उनका सुकून गारत हो गया है, अल्लाह ताला ने नेमत छीन ली है, क्योंकि फरमाया गया था وَلَوْ أَنَّهُمَا قَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ। अगर जिन पर तौरात नाजिल हुई थी, जिनको तौरात दी गई थी वो उस पर अमल करते, और जिनको इंजील दी गई थी वो उस पर अमल करते, और जब अब कुरान दिया गया है उस पर अमल हो तो लोगों को ऊपर से भी खाने को मिलेगा, नीचे से भी, यानी आसमान से भी नेमतें अल्लाह की तरफ से नाजिल होंगी और ज़मीन भी अपनी नेमतों को उगल देगी। लेकिन क्योंकि वो अल्लाह की किताब पर अमल पैरा नहीं, उसको समझने के लिए तैयार नहीं, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिदायत दे दी, जो बातें फरमा दी, जो अमल पेश कर दिया, उसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि अपने अहबार और रहबान, जैसे यहूदियों के अहबार और रहबान थे उलमाए सू और मशायख सू के
पीछे चलने में लगे हैं, या तो किसी की नहीं मानते और मानते हैं तो उलमा यसू की मानते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि गुमराह होते हैं, अजाब में मुब्तला होते हैं, जलील और रुस्वा होते हैं, और कहीं अकलियत में होते हैं तो मजलूम रहते हैं, अक्सरियत में होते हैं तो भी उनको दबा कर, कुचल कर, ग़ुलाम बना कर, हुक्मरा उनके साथ मामलात करते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला के यहाँ चूँकि इंसाफ है, यहूदियों का जिक्र होता है या ईसाइयों का, तो अल्लाह उनमें से जो अच्छे लोग हैं उनका अच्छा तस्करा फरमाता है, और ये फरमाता है कि उनमें ऐसे लोग भी हैं जो अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं, अल्लाह के सामने सजदा रेज होते हैं, अल्लाह से लौ लगाते हैं, अल्लाह का खौफ रखते हैं, और ख़ास तौर पर ईसाइयों का तस्करा तो बड़े ज़बरदस्त अंदाज से किया गया कि उनमें मुर्ताद हैं, उनमें तज़किए नफ्स में लगने वाले अफराद हैं, उनमें ऐसे हैं जो अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह का खौफ रखते हैं और अल्लाह की आयतें सुनते हैं तो उन पर गिरियातारी हो जाता है और आँखों से आंसू बहने लगते हैं। हबशा में जो ईसाई थे, नजाशी जो वहाँ के हाकिम थे और जो वहाँ के बड़े बड़े ज़िम्मेदार थे, उनके सामने हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब सूरह मरियम की तिलावत की थी तो एक कोहराम मच गया था और लोगों की चीखें निकल गई थी और अल्लाह का खौफ ऐसा तारी हुआ था कि बस आँखों का हाल यह था कि आंसू बह रहे थे और दिल कपकपा रहे थे। ये कैफियत उन ईसाइयों की हुई और अल्लाह ताला ने फिर नजाशी को इस्लाम की तौफीक अता फरमाई। कितने लोग इस्लाम से नवाजे गए होंगे उनकी कोई तादाद मुतय्यन तौर पर रिकॉर्ड नहीं की गई, लेकिन यकीनन जब वक्त का हुक्मरा मुसलमान हुआ होगा तो फिर मुल्क की बहुत बड़ी तादाद इस्लाम में दाखिल हुई होगी। कम अज़ कम इस्लाम के लिए मुआविन तो वो पहले दिन से थे, और जब मक्के का काफिर वफ़ पहुंचा था कि इनको ये कहकर ये कि गुमराह हैं और दहशतगर्द हैं हमारे हवाले किया जाए, तो बादशाह ने उनको धक्कार दिया था कि इनको मैं तुम्हारे हवाले नहीं करूंगा, ये हमारे यहाँ अमन के साथ है और इनको आज़ादी है, ये अपनी बात यहाँ कह सकते हैं और अपनी तबलीग कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि वमिन कौम मूसा उम्मतुन यहदूना बिलहक व बिही यादिलून। मूसा की कौम में वो लोग भी हैं जो हक के फैसले करते हैं, हक की बात करते हैं, हक की बुनियाद पर हिदायत देते हैं और रहनुमाई करते हैं और अदल इंसाफ पर कायम। तो जो ऐसे अफराद थे वो इस्लाम लाए, उन्होंने हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की नबूवत को तस्लीम किया। हज़रत मूसा के दौर में भी जो अच्छे थे सो अच्छे थे, और उनके बाद भी जो नेक और साले अफराद थे वो वक्तन फ़ौक्तन आने वाले अम्बिया का साथ देते रहे, उनकी नुसरत करते रहे और उनके साथ मिलकर जालिम कौम की मुसीबतों को और उनकी तकलीफ़ों बर्दाश्त करते रहे। तो एक बात तो ये इरशाद फरमाई गई है ताकि ये वाजे कर दिया जाए कि कोई बात भी सिर्फ कौमी बुनियाद पर नहीं कही जा रही है, इलाकाई बुनियाद पर या लिसानी और नस्ली बुनियाद पर नहीं। कुरान पाक नस्ल और नस्ल में तफरीक नहीं करता, कौम और कौम में तफरीक नहीं करता। कुरान पाक ये बुनियाद देता है कि ईमान और अमल साले से ही इंसान को इम्तियाज़ हासिल होता है, वह अल्लाह की बंदगी में दाखिल होता है और अपने अपने दौर के नबियों का वो उम्मत ही बनता है, और जो ईमान से और अमल साले से महरूम होता है वो असल अल्लाह के मुआखजे का शिकार होता है, उस पर अजाब अल्लाह का नाजिल होता है। अब उसके बाद एक और जो बात फरमाई गई कि बनी इसराइल के 12 कबीले बन गए, क्योंकि हज़रत याकूब की 12 औलाद थी, उनके 12 बेटे थे, हर बेटे का ख़ानदान धीरे धीरे बढ़ता गया और ख़ानदान जब बढ़ता गया तो ख़ानदान एक यूनिट बन गया और इस एतबार से 12 ख़ानदान हो गए। अब ये जो 12 ख़ानदान थे साथ ही साथ थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के, सब साथ थे, मिस्र से जब निकले तो 12 के 12 ख़ानदान निकले और यही हज़रत मूसा के साथ थे और बिगड़े हुए मुसलमान थे, उस दौर के बिगड़े हुए मुसलमान थे जिनका तज़किरा आप पढ़ते चले आ रहे हैं। सूरह बकरा में तो बड़ी तफसील से उनके बिगाड़ की निशानदेही की गई, यहाँ भी मुतअद्दिद वाक़यात इस सिलसिले के बयान किए गए हैं। एक जगह पहुँचना हुआ इसी जज़ीरे-नुमा सीना में जो हमारे सामने है, यहाँ पर एक मकाम ऐसा है जिसका नाम हौरब है और बाद रिवायतों में और नाम जिक्र किया गया है,
वहाँ पर पहुँचना हुआ, वहाँ पहाड़ियाँ हैं और बास बास चट्टाने बहुत नीचे तक झुकी हुई हैं और चौड़ी सी चट्टाने हैं। जब उस इलाके में पहुंचना हुआ तो वहाँ कहीं पर कोई कुआं नहीं था, कोई चश्मा नहीं था, कोई तालाब नहीं, पानी का बिल्कुल इंतज़ाम नहीं। अब ऐसा जब भी कोई मौका आता था, कोई ऐसी आजमाइश होती थी, तो बनी इसराइल के लोग बेकाबू हो जाते थे। फिर उन्हें यह ख्याल नहीं रहता था कि वो नबी से बात कर रही है किससे। हजरत मूसा पर पिल पड़े और कोसने लगे, कहाँ मार दिया आपने लाकर, ना तो पानी के बूंद नहीं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़रों में सहाबा को साथ ले गए तो वो सफ़र तबूक का हो या बाज़ मौक़ों पर दीगर असफार में ऐसा हुआ कि पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया, लोगों ने आकर अदब के साथ हुजूर से शिकायत की कि उधर पानी बिल्कुल नहीं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त फिर मौजज़ाना तौर पर अल्लाह से दरख्वास्त करते हुए पानी का इजहार फरमा दिया। यानी कभी ऐसा हुआ कि कुएं में पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया था, आपने जो कुछ किसी के पास बचा खुचा पानी था वो मंगवाया और उसके बाद उसमें हाथ भी डाला और उस पर दम किया और ये कहा कि पानी ये डाल। जब वो पानी कुएं में डाल दिया गया तो बस ऐसा लगा जैसे सोता फूट गया और पानी उभरता उभरता कुएं के मुंह के ऊपर तक आ गया। और फिर लोगों ने खूब पानी लिया, पानी पिया, जानवरों को पिलाया, अपने पास बर्तनों में पानी रखा। एक ये वाकया है और एक वाकया हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के एजाज़ का ये भी हुआ कि पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया था। आपने फरमाया जो भी पानी तुम्हारे पास है लाओ उसको, तो उस पानी को पानी के एक बर्तन में लाया गया और आपने अपनी उंगलियां उसमें डाल दी। हज़रत जाबिर का ये बयान है कि हम लोगों ने देखा कि उंगलियों से जैसे फव्वारे पानी के निकल रहे, चश्मे जारी हो गए और उसके बाद अब वो बर्तन लगन सी वो तसे भर गई, उससे पानी लोग लेते गए और पानी जारी रहा। तो गोया अल्लाह ताला की कुदरत के अजीब अजीब मुजाहरे सामने आते थे और हुजूर के ज़रिए आपके सहाबा को मौजज़े दिखाए जाते थे, जिसके बाद फिर उनके ईमान को तो पुख्ता होना ही चाहिए था। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया था कि सुन लो ए मेरे साथ रहने वालों, सुन लो कि अगर दीन के दसवें हिस्से को भी तुमने छोड़ा तो तुम्हारी सख्त पकड़ होगी। बाद में आने वाले लोग दीन के दसवें हिस्से पर भी अमल कर लेंगे तो उन्हें नजात मिल जाएगी, क्योंकि वो उन्होंने मुझे नहीं देखा, मौजज़ा नहीं देखा, उनके सामने वही की कैफियत नहीं हुई और कुरान उतरता हुआ उनको महसूस नहीं हुआ, वो इससे महरूम रहे, वो मुझ पर ईमान ला रहे, गैब पर ईमान लाते हुए मुझे मार रहे। तुम्हारे लिए तो वो मुझे मानते हैं, लेकिन तुम्हारा हाल ये है कि तुम मुशाहदा कर रहे हो मौजज़ात का, मुझे देख रहे हो और मेरे ज़रिए से जो मौजज़ात ज़ाहिर हो रहे हैं उन्हें देख रहे हो, इसलिए तुम्हारी खैर नहीं अगर तुमने ज़रा भी इधर उधर इन्हराफ किया और कोताही की और दीन का थोड़ा सा हिस्सा भी छोड़ा तो तुम्हारी पकड़ बड़ी सख्त होगी। फरमाया गया अल्लाह की तरफ से जब पानी के लिए हंगामा हुआ, मूसा अपनी लाठी सामने की चट्टान पर मारो, बस हजरत मूसा ने उस चट्टान पर लाठी की एक ज़र्ब लगाई, ऐसा लगा जैसे कोई पप्पड़ था उखड़ गया और 12 चश्मे फासले के साथ 12 चश्मे जारी हो गए। अल्लाह की कुदरत है, वो तो अदम से वजूद में लाता है, जब कुछ नहीं था तो उसने कायनात बनाई, और जब इंसान के वजूद का तसव्वुर नहीं था तो उसने इंसान के लिए मिट्टी का पुतला बनाया, फिर उस मिट्टी के पुतले को गोश्त पोस और हड्डी और दिमाग और दिल जैसे आज़ा का इंसान बना दिया। तो जाहिर है कि इससे जाहिर हो गया कि वो खालिक है और वो बारी है, अदम से वजूद में लाता है और वजूद से वजूद में लाता है, ये उसकी सिफत है और उसके जलवे दिखाए जाते हैं। तो वहाँ पर भी एक तजल्ली इस तरह अल्लाह की सिफत की दिखाई गई कि लाठी मारी गई तो 12 चश्मे जारी हो गए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 12 ख़ानदानों के लिए ये 12 चश्मे हैं। अब ये 12 चश्मे आप लोगों के दरमियान तकसीम किए जा रहे हैं, बराबर चश्मे, कोई फ़र्क नहीं है, हर हर ख़ानदान का जिम्मेदार एक चश्मे की जिम्मेदारी ले ले,
ताकि उसके चश्मे से उसके ख़ानदान के लोगों को पानी मिलता रहे, किसी दूसरे के चश्मे में मुदाखलत ना हो, आपस में कोई झगड़ा ना करें आप लोग। अल्लाह की तरफ से ये इंतज़ाम कर दिया गया है। जिन लोगों ने जज़ीरे-नुमा सीना के इलाक़े के दौरे किए, जिन मुहक्किकीन ने, असरियात के माहिरीन ने, यहूदियों ने, ईसाइयों ने और तहकीकी जायज़े लिए हैं, तो उनका ये कहना है कि वो चट्टान महफूज है और उस पर निशानात पड़े हुए हैं। उन चश्मों के आज भी निशानात दिखते हैं और जैसे पानी बहता है तो एक धीरे धीरे एक नाली सी बन जाती है, इस तरह नुमाया तौर पर वो निशान आज भी मौजूद है। इनका तस्करा अंग्रेज़ी की तफासीर में भी जो यहूदी और ईसाई मुतरजमिन कुरान हैं उन्होंने भी किया है। मौलाना अब्दुल्माजिद दरियाबादी ने भी अपनी तफसीर में उनकी तहकीकात का तस्करा किया है कि कौन कौन सी वो टीमें हैं जो उस इलाके में जाती रहीं और फिर उनको दरियाफ्त के क्या मौके हासिल हुए। तो बहरहाल एक वाकया इसका बयान किया गया और साथ ही साथ उस वाक़े का तस्करा है कि जब मुतालबा ये किया जा रहा था कि सिर्फ मन्नु सलवा पर अब हम नहीं रह सकते, हमें और चीज़ें मिलनी चाहिए, तो फरमाया था कि इस शहर में चले जाओ। इस शहर से एक रिवायत यह है कि शहर अल-क़ुद्स मुराद था, लेकिन ज़्यादातर तरजीह इसको है कि इससे शहर अरीहा, जिसको जेरिको अंग्रेज़ी में लिखते हैं, ये शहर मुराद था और ये शहर भी शहर अल-क़ुद्स से करीब है, ज़्यादा फासले पर नहीं है। बहरहाल ये कहा जाता है कि कनान का जो इलाका था उसका ये पहला शहर था और साहिल उर्दुन पर मारदीए उर्दुन में यरूशलम से यानी शहर अल-क़ुद्स से 15 मील शिमाल व मशरिक में ये शहर वाक़े है। और जो अरीहा लफ्ज़ है इसके माने हैं सिटी ऑफ द मून के, यानी चंद्रनगर, चांद का शहर, ये इसके माने हैं, उसकी एक खसूसियत रही है। और हम अल्लाह ताला की तरफ से ये बात उस वक्त कही गई। अब जाहिर है कि फिर जब वो उस शहर में दाखिल हुए और उन्होंने फिर वहाँ जाकर जो बदनवानियाँ की, जो ज़्यादतियाँ की, जो बदमाशियाँ की, उसका नतीजा ये हुआ कि फिर उन पर अल्लाह का अजाब आया और ये अजाब वक्तन फ़ौक्तन उन पर आता रहा है। सबसे पहले तो जो उन्होंने बछड़े की पूजा की थी उस पर तो अजाब इस तरह का आया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ से उनको सज़ा दी और वो सज़ा बड़ी सख्त तरीन सज़ा थी, जिससे ये बताना मकसूद है कि शिर्क कितना बड़ा जुर्म है कि इस पर अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म बस गर्दन जदन का होता है। दूसरा जो वाकया बयान किया गया है ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के बहुत ही बाद के दौर का वाकया है और ये कहा जाता है कि ये वाकया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने का वाकया है। उस दौर में इतना बिगाड़ फैल गया था कि जो चीज़ें मोहतरम थी उनका एहतराम बाकी नहीं रह गया था। यहूदियों के यहाँ अल्लाह ताला की तरफ से जो कानून तय फरमा दिए गए थे उनमें एक कानून ये था कि शनिचर के दिन जिसको सप्त कहते हैं, वो भी सबत कहते हैं, यहूदियों के यहाँ भी जो इब्रानी का लफ्ज़ है वो भी सबत है और अरबी में भी सबत का लफ्ज़ है और यही वो लफ्ज़ है जिसको सैटरडे कहते हैं। तो बहरहाल ये शनिचर का जो दिन है इसको उनके यहाँ एक खसूसियत इबादत के लिए अता की गई और ये कि इस दिन कोई दुनिया का काम नहीं, कोई कारोबार नहीं, कोई दुकान नहीं खुलेगी, कोई ऑफिस नहीं खुलेगा। ये इतना सख्त हुक्म है कि आज भी इसराइल में शनिचर को बिल्कुल पाबंदी होती, कोई काम नहीं होता है। और चूँकि उनके असरात इतने ज़बरदस्त हैं और आलमी तौर पर सभी उनकी ग़ुलामी के लिए तैयार हैं, तो अरब मुल्कों में भी एक छुट्टी तो सैटरडे की थी सलीबियों के असर से, ईसाइयों की हुक्मरानी ने और ईसाइयों के साम्राज्य ने उनके दिमाग को पहले ग़ुलाम बनाया और
उसके बाद फिर उनको ग़ुलाम बनाया यहूदियों ने। तो अब छुट्टियां जो आलम अरबी में भी है, ख़ास तौर पर आले सऊद और आले नायान, क्या ये शनिचर और इतवार की होती, छुट्टी के लिए शनिचर और इतवार। और फिर क्योंकि जुमा भी ढीला डाला होता है, लिहाजा जुमा भी छुट्टी का हो गया, तो तीन तीन दिन छुट्टियां मनाते हैं ये मुजरिम, ये निकम्मे, ये बेकार किस्म के लोग अपनी हुकूमत को अय्याशियों का सिर्फ जरिया बनाने वाले। तो इन्होंने एक यहूदियों का दिन लिया, एक ईसाइयों का दिन लिया। अपने दिन की तो इनके यहाँ कोई हैसियत है नहीं, जुमे के दिन तो कारोबार सब चलता है, कोई कारोबार बंद बंद नहीं होता है, लेकिन ऑफिस बंद, सरकारी इदारे बंद, शनिचर और इतवार की छुट्टियां मनाई जा रही हैं। यहीं से ये बातें सामने आ जाती हैं, काश के समझ हो, मुसलमानों में समझ हो, और काश के उनके मौलवी उलमाए सू के दायरे से बाहर निकले ताकि हक़ का इजहार करें। अभी आगे आ रहा है कि ऐसे जो लोग होते हैं जो ज़बानें बंद रखते हैं, चुप्पी साधे रहते हैं, बोलते नहीं, उन पर अल्लाह का अजाब कितनी शिद्दत से नाजिल होता है, इसका भी अभी तज़किरा आ रहा है। फरमाया जा रहा है कि एक बस्ती, जिस बस्ती के बारे में ये कहा जाता है कि इसका नाम एला या एलात या एलूत था, और इसराइल की रियासत ने इसी के नाम से एक बंदरगाह बनाई है, ये उर्दुन की जो एक बंदरगाह है अकबह के नाम से, उसी के करीब वाक़ है, यानी बहर कुलजुम। फिर आप ये देख लीजिए कि ये बहर कुलजुम है, यानी ये वो है जिसको बहर अहमर रेड सी कहते हैं। इस रेड सी की एक आबनाएँ इधर जा रही है मगरिब के रुख पर, जो मिस्र से मिल रही है और जज़ीरतुन्नुमा सीना से मिल रही है, एक आबनाएँ ये है, ये ज़्यादा वसी नहीं है। इसी आबना में एलोत और अकबा नामी बंदरगाहें, और ये जज़ीरतुन्नुमा सीना का मशरिकी इलाका है और ज़ाहिर है कि जॉर्डन का मगरबी इलाका है। तो यहीं पर वो जगह थी जहाँ पर वो लोग आबाद थे जो मशरे थे और यहूदी थे, और इन लोगों का हाल ये था कि अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश इन पर मुसल्लत की गई कि कारोबार इनका मछलियों का था, बड़ी मकदार में बड़ी तादाद में मछलियाँ लेते थे और कारोबार करते थे और मंडी में बिकती थी और दूर दूर से लोग आकर ख़रीदते थे। अब शनिचर का दिन जो पाबंदी का है, इसमें कोई काम दुनिया का नहीं हो सकता, उस दिन अल्लाह कुरान में ये फरमा रहा है कि खूब मछलियाँ उभर उभर कर सतह आप पर आती थी। ताजरों का जी लग जाता था, हर आदमी सोचता था कि ज़रा सी देर में एक कांटा फेंकेंगे और मछली फंस के आएगी, और जाल फेंकेंगे तो सैकड़ों मछलियाँ एक एक जाल में आ जाएंगी। ये एक ख़तरनाक आजमाइश थी कि देखना अल्लाह ये देखना चाहता है कि वो हुक्म इलाही मानेंगे या वो अपनी मादा परस्ती में और दुनिया परस्ती में रहेंगे। तो जब ये होता था तो अब ये बड़े परेशान थे ये मछेरे यहूदी, जिनको शनिचर के दिन कोई काम दुनिया का नहीं करना था। तो इन्होंने एक तरीका इख्तियार किया, जुमे के दिन ये गढ़े खोद लेते थे, इधर गढ़े खोद लेते थे, छोटे छोटे से तालाब बना देते थे, नालियाँ इधर से नालियाँ खोद लेते थे। अब शनिचर के दिन जब मछलियाँ उभर उभर के आती थी, यहाँ हर तरफ मछलियाँ नजर आती थी, तो बस वो मछलियाँ तैरती हुई नालियों से गुजरती हुई इनके गढ़ों में और तालाब में आ जाती। शनिचर के दिन ये कहते कि बस हम नाली बंद कर रहे हैं, तो नाली जो है उस पर ये मिट्टी का तोदा लगा देते कि अब मछली पलट के उधर जा ना सके। तो जो मछलियाँ थीं वो शनिचर के दिन जब उभर उभर कर आईं तो वो तैरती हुई इधर आ गई, और उन्होंने फिर शनिचर के दिन जब मछलियाँ इधर आ गईं बड़ी तादाद में, तो सिर्फ एक मिट्टी यहाँ पर मिट्टी का तोदा लगा दिया जिससे अब ये वापस न जा सके, इतना काम किया उन्होंने। लेकिन चूँकि जो अल्लाह की तरफ से पाबंदी थी, एक मिनट के लिए दुनिया का काम नहीं होगा, ये दिन सारा का सारा सिर्फ इबादत इलाही में मशगूल होगा। अब ये हीला था, ये चालाकी, ये हीला, ये बहाना, ये अल्लाह मियां को धोखा दिया जा रहा है। हमारे यहाँ भी बहुत से लोग हैं जो ज़कात लेते हैं और उस ज़कात को बदलते हैं, यानी उसको अब तब्दील करके गैर ज़कात बनाते हैं। तो मदरसों में, इदारों में कुछ चपरासी मुलाजमीन बेचारे जिनकी कोई हैसियत नहीं है उनको बुलाते हैं, अब्दुल्ला, अब्दुर्रहमान जी हाजिर, उसके हाथ में 10 लाख रुपए रखे,
उसने पकड़ ली। थोड़ी देर के बाद कहा कि वापस रख दो। ये उसको कब्जा दिलाया जा रहा है, ये ड्रामा, ये दिखावा, ये झूठ, ये फ्रॉड ज़कात के मामले में अल्लाह से किया जा रहा है, शरीयत से किया जा रहा है। उसके बाद उसे मालूम है कि मैं मालिक नहीं बन रहा हूँ, वरना तो भागता सीधे अपना घर बनाता, छत ठीक करवाता और उसके यहाँ खाना नहीं आ रहा था तो खाना अपना बनवाता। लेकिन उसे मालूम है कि एक ड्रामा है, थोड़ी देर के लिए ये फ्राड किया जा रहा है। वो इसको बोल भी नहीं सकता है क्योंकि उसे तरकीब का एक हिस्सा बनाया गया है, और बस उसके हाथ से पलट दिया गया। ये हो गया कब्ज़ा, ये हुआ वापस। अब ये माल गरीब का हो गया, तो जब गरीब का माल हो जाए तो ज़कात की ज़कात नहीं रहती। वही गरीब आपको अगर खाने पर बुलाए तो जो आपने ज़कात का उसे पैसा दिया है, उस ज़कात से अगर वो खाना पकाता है तो आप उसके यहाँ खा सकते हैं, ताकि हकारत भी ना हो, ये ना महसूस किया जाए कि भाई ये तो अछूत हो गया। इस्लाम ने ये हुक्म रखा। लेकिन यहाँ जो अमल किया जाता है ये टोटली फ्राड है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे बनी इसराइल करते थे। यही सब चीज़ें हैं जो इस उम्मत में मुंतकिल होकर रहीं, और बड़े बड़े उलमा और मशायख इसको जारी करते हैं, इसकी निगरानी करते हैं, इस धोखे के ठेकेदार और जिम्मेदार बनते हैं, ताकि फिर ज़कात को चाटें और खा लें, और जो ज़कात के अहल नहीं है उनको अदा करें और कहें ये हीला है। ये शरी हीला नहीं है, शैतानी हीला है, एक मुजरिमाना अमल है। ये मुजरिमाना अमल जब उन्होंने किया, सिर्फ मिट्टी लगा दी थी और क्या किया था, एक मिनट के अंदर वो मिट्टी उठाई और वो मिट्टी नाली पे लगा दी, इतना ही तो किया बस। 24 घंटे तो इबादत कर रहे हैं बेचारे, और मछलियां नहीं पकड़ रहे। एक मिट्टी का तोदा, मिट्टी का की रुकावट लगा रहे। उस पर अल्लाह के गजब की शिद्दत देखिए, अल्लाह ताला ने फरमाया कोनो किरदतन खासीन, जलील बंदर बन जाओ। अल्लाह के अहकाम का मजाक अल्लाह को बर्दाश्त नहीं है, ऐसे लोगों के लिए सख्त सजा है। और ऐसे लोगों को नसीहत करना भी लाजिम है, जैसे भी हो, जो भी हो, हाकिम हो, महकूम हो, बड़े हो, छोटे हो, मुनकर पर नकीर करना है। फरमाया जा रहा है इज़ क़ालत उम्मतुम मिन्हुम लिमतअज़ूना क़ौमन इल्लाहु मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा। जब ये कौम ने इन लोगों से कहा जो नसीहत कर रहे थे, बुराई से रोक रहे थे, हक की बात कर रहे थे कि भाई क्या ज़रूरत आप तकरीर करते हैं और शिद्दत इख्तियार करते हैं और मना करते हैं और नकीर के मुजाहरे करते हैं, क्या ज़रूरत है, खामोश रहिए, आपके कुछ कहने से बदल तो जाएगा नहीं। ये नासिहाना अंदाज इख्तियार करते हैं मुनाफिक उलमा सू, मशायख सू, बिगड़े हुए लोग। तो कहते हैं अल्लाह ये उन्हें हलाक करेगा, सजा देगा, जो अल्लाह निमटेगा, आप जिम्मेदार हैं, ठेका आपने ले रखा है। ये कहते हैं हकीम दानिशमंद, ये वक्त के उलमा और मशायख और सूफिया यूँ समझाते हैं। अल्लाह मियाँ कह रहा है कि उन्होंने जवाब क्या दिया, जो इसलाह कर रहे थे, मुनकर पर नकीर कर रहे थे, उन्होंने जवाब क्या दिया, माज़िरतन इला रब्बिकुम वलअल्लहुम यत्तकून। अल्लाह मियाँ के यहाँ उज़ुर पेश कर सकते हैं हम, इसी तरह और कोई रास्ता नहीं है। अल्लाह का हुक्म है कि अमर बिल मारूफ करो और नहीं अनिल मुनकर करो, भलाई की तलकीन करो, बुराई से रोको, इसीलिए हमने तुम्हें उम्मत बनाया है, तुम्हें उठाया है, नबी आखिरुज़्ज़मा के साथ जोड़ा है। अल्लाह ये कह रहा है, बार बार कह रहा है, और नबी कह रहे हैं वल्लाहि लतअमुरुन्न बिल मारूफ वलतन्हवुन्न अनिल मुनकर, खुदा की कसम तुम्हें भलाई की तलकीन करनी पड़ेगी, बुराई से रोकना पड़ेगा। यहाँ तक फरमाया कि वक्त के हाकिम के सामने बात कहो, वो तुम्हें मार देगा तो तुम शहीद होगे, बल्कि सैयदुश्शुहदा के साथ होगे, तुम सैयदुश्शुहदा शुहदा के सरदारों के साथ तुम्हें शामिल किया जाएगा। ये नबी का फरमान, लिहाजा खूब याद रखा जाए कि जो लोग खामोशी में आफियत समझते हैं, और आफियत नहीं बल्कि वो असल रिश्वत खोर, हराम खोर मौलवी होते हैं, क्योंकि वो ऐसी जालिम हुकूमतों से पैसे लेते हैं और उनके उनसे चंदे लेते हैं, उनके सामने झुकते हैं, उनकी तायिद करते हैं, उनकी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं और उनके सेमिनार में हाजिर होते हैं, उनकी तायिद में जबान खोलते हैं, कलम चलाते हैं, अपने रिसालों में, अपने पर्चों में लिखते हैं। जो ऐसे मुजरिम हैं,
اللہ کہتا ہے فلما نسوا ما ذکروا به انجینا الذین ینہون عن السوء. جب وہ بھول گئے نصیحتوں کو, انہوں نے فراموش کر دیا جن کو نصیحت کی جا رہی تھی, تو جو لوگ روک رہے تھے, جو برائیوں سے روک رہے تھے, جو ان کے خلاف بول رہے تھے, جو حق کا اظہار کر رہے تھے, ان کو ہم نے نجات دی. اور جو ظالموں کے بارے میں خاموش تھے, چپی سادے تھے, ہونٹ بند کیے ہوئے تھے, حق کے خلاف بولنے کے لیے منہ پھاڑتے تھے, لیکن حق کی تائید میں بولنے کے لیے ان پر ان کا شیطان سوار ہو جاتا تھا اور پھر وہ حق کا اعلان نہیں کرتے تھے. فرمایا وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. اب رہ گئے وہ جو غلط کار تھے اور وہ جو خاموش تھے اور جو نہیں بول رہے تھے, ان کو ہم نے پکڑا ان کے فسق اور اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرنے پر, بدترین اور سخت ترین عذاب میں پکڑا. سن لیں سارے دانشور, سن لیں علماء, سن لیں مشائخ, سن لیں صوفیہ, سن لیں کہ امر بالمعروف کے لیے یہ امت کھڑی کی گئی ہے اور نہیں عن المنکر کے لیے کھڑی کی گئی ہے. اگر یہ کام نہیں کرنا ہے تو امت سے استعفیٰ دے دیں, ہٹ جائیں. امت کے عوام کو سمجھنا ہے کہ یہ حق کے علم بردار نہیں ہے, یہ حق کے نمائندہ نہیں ہے, یہ جھوٹے علماء سو اور مشائخ سو ہیں جو آل سعود, آل نہیان, مصر کے سیسی, لیبیا کے حفتر, یہ مجرم اور بدماش اور خبیث لوگ جو یہودیوں کے ساتھ کھڑے ہو کر مسلم ملکوں کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں, جو ان کے خلاف پوری قوت سے بات نہیں کر رہے ہیں, کھل کر حق نہیں کہہ رہے ہیں, ان کی پکڑ ہونی طے ہے. یہ خدا کا فیصلہ ہے, قرآن کو کوئی بدل نہیں سکتا ہے, اور اللہ کی طرف سے یہ اعلانات اسی لیے کیے جا رہے ہیں تاکہ کوئی دھوکہ مت کھائے. یہ مت دیکھو کہ شکل کیا, لباس کیا, اور مظاہرہ کیا, اور کون سی خانقاہ اور کون سا مدرسہ. یہ دیکھو کون ہے جو حق کا علمبردار ہے, کون ہے جو باطل کے خلاف نبرد آزما ہے. بس وہ ہے جو حق پر ہے, باقی جتنے بھی ہیں وہ برسر باطل ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.